अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में हम सीखने के लिए जा रहे हैं बर्ड्स नेम। तीतर, पैट्रिज, कोयल, खूखू, बुलबुल, नाइटिंगेल, मैना, स्टारलिंग, चकोर, pheasant, ababil, swallow, बटेर, ख्वाल, उकाब, ईगल, बाज, हॉक, falcon, गिद्ध, वोल्चर, चील, काइट, ताज वाला परिंदा, हॉर्ज़न, तोता, पैरट, कबूतर, पिजन, चमगादड़, बैट, बतख, डक, उल्लू, आउल, मुर्गी, hen, मोर, पीकॉक, मोरनी, पीहन, चिड़िया, स्पैरो, शुतुरमुर्ग, ऑस्ट्रिच, समुद्री बंगला, सीगुल, हंस, सान, बगला, हेरॉन, काज, गूज, रोबन चिड़िया, रोबिन, हुदहुद, वुडपेकर, पेंगुइन, पेंगुइन, शक्करखोरा, ह्यूमिंग बर्ड, राम चिड़िया, किंगफिशर, माही खोर परिंदा, पेलिकन, फाख्ता, डव, पहाड़ी कौवा, जैकडॉ, सार्स, क्रेन, लंबी गर्दन और टांग वाला परिंदा, फ्लेमिंगो, मुर्गाबी नुमा परिंदा, खूट। होप सो आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।